की रेसिपी बनाएंगे। कीमा फ्राई हो चुका है, अब इसमें हम भिंडी डाल लेंगे। इसको हम अच्छे तरीके से फ्राई करेंगे ताकि इसकी जो चिकनाहट है वो चली जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसने घी छोड़ दिया है, अच्छी तरीके से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसमें टमाटर और चावल मसाला डालेंगे। दो अदद हमने टमाटर लिए थे और 4 से 5 अदद हमने सब्ज़ मिर्च लिया हुआ था। अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। मसाला ऐड करेंगे, तकरीबन 1 चम्मच हमने इसमें मसाला ऐड कर लिया। नमक हम इसमें ऐड कर लेंगे हस्ब जायका। हल्की आंच पे हम इसको पकाएंगे अच्छे तरीके से ताकि ये नीचे से लग ना जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। धनिया डाल देंगे ऊपर और तकरीबन 2 से 3 मिनट तक बस पकाएंगे। और सुभान अल्लाह, हमारी रेसिपी बिल्कुल तैयार है।